बस यही गलत फहमी में हर बार समझ बैठा विनीत भैया कि बस यही गलत फहमी में हर बार समझ बैठा मैं उसे अपना साथ देने को तैयार समझ बैठा मैं उसे अपना साथ देने को तैयार समझ बैठा मैं कितना पागल था यह पता चला मैं कितना पागल था यह पता चला मैं उसके हंसने को प्यार समझ बैठा। एक शेर और देखिएगा कि एक ख्याल मुझे उसका रात आ गया एक ख्याल मुझे उसका रात आ गया देखो मेरा साया भी मेरे साथ आ गया देखो मेरा साया भी मेरे साथ आ गया और कुछ तो होगा दिल में उसके तभी तो कुछ तो होगा दिल में उसके तभी तो बहाने से ही मेरे हाथ में उसका हाथ आ गया। एक नाजुक सी गज़ल है वो नज़र करना चाहूँगा विनीत भाई को ध्यान दे विनीत भैया कि एक रात मैं तेरा ख्याल कर रहा था तेरे जाने का बड़ा मलाल कर रहा था एक रात मैं तेरा ख्याल कर रहा था तेरे जाने का बड़ा मलाल कर रहा था क्यों तू मुझे छोड़ के गया मैं खुद से ये सवाल कर रहा था मैं खुद से ये सवाल कर रहा था और कुछ तो बात है उसमें तभी तो कुछ तो बात है उसमें तभी तो उसका हंसता हुआ फ़ोटो बड़ा बवाल कर रहा था उसका हंसता हुआ फ़ोटो बड़ा बवाल कर रहा था मैं जानता था तू नहीं उठाता मैं जानता था तू नहीं उठाता फिर भी तेरे नंबर पर कई बार कॉल कर रहा था फिर भी तेरे नंबर पर कई बार कॉल कर रहा था और मुझे बताए बिना बदल लिया पता उसने मुझे बताए बगैर बदल लिया पता उसने मैं कितना पागल था यार उसकी गली में बैठा हड़ताल कर रहा था। ऐसा नहीं है कि उसे प्यार नहीं है बात यह है कि वो अभी समझदार नहीं है बात यह है कि वो अभी समझदार नहीं है हर कहानी तुड़वाने आते हैं लोग यहाँ हर कहानी तुड़वाने आते हैं लोग यहाँ इस बात से वो अभी होशियार नहीं है इस बात से वो अभी होशियार नहीं है और उसे डर है कि मुझसे अलग ना हो जाए उसे डर है कि मुझसे अलग ना हो जाए पर वो शादी के लिए भी तैयार नहीं है पर वो शादी के लिए भी तैयार नहीं है और चाहता हूँ मैं उसे रखूँ पलकों पर चाहता हूँ मैं रखूँ उसे पलकों पर यार क्या करूँ अभी शुरुआत है इतना बड़ा मेरा व्यापार नहीं है पर अभी शुरुआत है इतना बड़ा मेरा व्यापार नहीं है और घर वालों के कहने पर है बुलाया उसने घर वालों के कहने पर है बुलाया उसने इस सब के लिए वो इतनी ज़िम्मेदार नहीं है इस सब के लिए वो इतनी ज़िम्मेदार नहीं है और जब तक लूँ जब तक जीऊँ तेरा नाम लूँगा जब तक जीऊँगा तेरा नाम लूँगा मुझे रोक सके उनके बाप की सरकार नहीं है। अच्छा एक टैग लाइन है जो मेरी फेमस है मतलब भैया को भी पसंद है सबको पसंद है तो मैं आप लोगों के लिए मथुरा में छोड़ के जाना चाहूँगा उस लाइन को कि कहती है कुछ खास समझ नहीं है तुम्हें शायरी की कहती है कुछ खास समझ नहीं है तुम्हें शायरी की तू कलाकार है क्या कहती है बिक जाओगे यहाँ ये सस्ता बाजार है क्या और कहती है फिक्र हो रही है तुम्हारी तू मेरी हकदार है क्या और कहती है हमारी चलती है यहाँ अरे तेरे बाप की सरकार है क्या। एक शेर और देखिएगा कि मैंने सोचा था कि अब से बात नहीं होगी उस बारे में तो कोई बात नहीं होगी मैंने सोचा था कि अब से बात नहीं होगी उस बारे में तो कोई बात नहीं होगी हम रूठे थे तो मना लेगा वो हम रूठे थे तो मना लेगा वो पर ये ना सोचा था कि अब से बात नहीं होगी। एक शेर और कहना चाहूँगा उसी के साथ मैं अपनी जगह लूँगा क्यों अक्सर खामोशी में घिर कर ही लोग कायर बने हैं क्यों अक्सर खामोशी में घिर कर ही लोग कायर बने हैं एक हम हैं जो अपने जज्बात लिख कर शायर बने हैं।